जो इल्ज़ाम बाकी रह जाए, जो इल्ज़ाम बाकी रह जाए वो मेरे कफन पर लिख देना। अगर यकीन ना हो तुम्हें तो, अगर यकीन ना हो तुम्हें तो मोहब्बत लिख देना। तो मेरे नाम पे ही एक कब्र लिख देना। खुशी खुशी मैं कबूल कर लूँगा, खुशी खुशी मैं कबूल कर लूँगा खुद को। बस तुम हर एक दिन उस पे एक नफ़रत का गुलाब रख देना। और इस टॉपिक का शीर्षक है यादों की अलमारी। यादों की अलमारी से कुछ तस्वीरों को टटोल रहा था मैं। फिर मनोरम एक तस्वीर नज़र आया। मुझे याद नहीं कि तुम्हारे पास वो तस्वीर तुम्हारे कैनवस में सेव है या नहीं, लेकिन मैंने बड़े जतन के साथ उसे अपने दिल के करीब समा रखा है, संजोया हुआ है। मुझे याद है वो पहली बसंत की ऋतु, जब तुम्हें पहली बार मैंने पलाश के फूलों के गिरते ही देखा था स्कूल से, और तुम वो दौड़ती चली आ रही थी, और तुम्हारी वो बचपन की यादें, वो पहला बिस्कुट, वो पहली तुम्हारी तस्वीर, और साथ साथ तुम्हारे कुछ नए मधुर मुस्कान। और तुम्हें पसंद था मेरा माउथ ऑर्गन बजाना, और उस माउथ ऑर्गन को सुनते हुए जो तुम दौड़ कर चली आई, और दौड़ कर आते हुए तुमने मुस्कुराकर मुझे सीने से लगाया, और सीने से लगाते हुए तुमने मेरे साथ वो मधुर मिलन शुरुआत करी। और उस शुरुआत के साथ हमने साल दर साल काफ़ी अच्छे बिताए। अच्छे बिताने के बाद वो 5 साल बहुत अच्छे से बीते। फिर आई वो बसंत ऋतु, जब हमें विरह करना पड़ा। तुम्हें आजीविका के लिए जाना पड़ा एक न्यू बहुत दूर की कंपनी में, और तुमने अपनी करियर को चुना और मैंने चुना अपनी जिम्मेदारियों को। तुम करियर को चुनते हुए चली गई और मैं तो अपनी जिम्मेदारियों के साथ वहीं रह गया। फिर एक दिन खबर आई कि तुम अपने आजीविका के साथ साथ अपने हमसफ़र को चुन लिया, और फिर मैंने भी अपनी आजीविका के लिए एक शहर को चुन लिया। मुझे आज भी याद है तुम मेरे लिए बहुत मुस्कुराया करती थी। आज मैं बहुत सफल हूँ, बहुत ज़्यादा ईमानदार हूँ, बहुत सक्सेसफुल हूँ। 4 विदेशों में मेरी इमारतें हैं, मैं तुम्हारे नाम की 4 कंपनियाँ भी हैं। लेकिन नहीं हो तो सिर्फ तुम। मैं आज भी हर वसंत ऋतु में आता हूँ शहर वापस, अपने ही उस पलाश के पेड़ के नीचे, उन अलमारियों की यादों को टटोलते हुए कि काश तुम फिर से मिल जाओ। लेकिन तुम तो नहीं, तुम्हारा वो हर एक पल मुझे नज़र आता है। वो पलाश के फूल नज़र आते हैं, वो रंग नज़र आता है। तुम मेरी महबूब थी, हो और हमेशा रह जाओगी। थैंक यू।